मेरे पास आया था OnePlus का C2 Lite। इसमें दिक्कत थी कि इसको हम चालू कर रहे हैं तो बस इसकी रीडिंग चले जा रही है और ये चालू करने की कोशिश करा लेकिन चालू नहीं हो पा रहा है। तो इसमें भाइयों दिक्कत ये होती है कि ये MMC की यहाँ से एक बॉल मिस होती है, तभी ये दिक्कत आती है। तो आप इसको यहाँ पे एक जंपर मारेंगे, उसकी बॉल बनाएंगे तो उसको लगाएंगे तो ऑन हो जाएगा। अभी करके दिखाते हैं आपको।